एक बंजर इलाके पर बत्तख और खरगोश रहता था। वहाँ कुछ भी खाने के लिए नहीं था। तभी बत्तख का बच्चा मर जाता है। तभी एक किसान वहीं से चलते हुए जाता है। उसकी पोटली से कुछ गाजर के दाने गिर जाते हैं। तभी उस पर खरगोश का नजर पड़ता है। तब खरगोश उसे उठाकर ले आता है। तभी बत्तख और खरगोश उसे गजर के दाने को जमीन में लगा देता है। तभी बत्तख और खरगोश फिर से रोने लगता है। लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।